गुड मॉर्निंग दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम आपको एम्पलीफायर रिपेयरिंग करके दिखाएंगे। ये देखिए, ये हमारा 6 वॉल्यूम वाला एम्पलीफायर है डबल आईसी का। तो चलिए इसे चेक करते हैं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो पहले इसे हम खोल लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। तो पहले इसे खोल लेते हैं। इसे हमने खोल लिया है। ये देखिए, इस जगह पर हमारा 2 आईसी लगा हुआ है 4440 का, और यहाँ पर एक ट्रांसफार्मर है 012 का, और इस जगह पर हमारा एक आईसी लगा हुआ है 7805 का, जिसमें से हमारा 5 वोल्ट निकलता है हमारा यूएसबी किट के लिए। और इस जगह पर हमारा एक कैपेसिटर लगा हुआ है 25 वोल्ट का। ये देखिए। तो चलिए इसे चेक करते हैं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए इस तरफ बॉक्स को जोड़ते हैं। तो पहले इसे बॉक्स को जोड़ लेते हैं। इसमें हमने बॉक्स को जोड़ लिया है। तो चलिए इसे एसी सप्लाई देते हैं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए एसी सप्लाई देते हैं। ये देखिए, हमारे यूएसबी किट में लाइट आ गया है और बॉक्स में थोड़ा सा साउंड भी आ रहा है। ये हमारा एफएम मोड में है। ये देखिए, वॉल्यूम देने के बाद भी इसमें से हमारा एफएम का साउंड नहीं आ रहा है। ये देखिए, थोड़ा थोड़ा सा आ रहा है। चलिए इस तरफ पेन ड्राइव लगा के देखते हैं। चलिए पेन ड्राइव को लगाते हैं। ये देखिए, हमारा पेन ड्राइव चालू हो गया है। तो चलिए वॉल्यूम देते हैं। ये देखिए, इसमें हमारा वॉल्यूम फुल है। ये देखिए। चलिए ऊपर वाला वॉल्यूम को देखते हैं। ये देखिए, हमारा वॉल्यूम फुल है, फिर भी इसमें से हमारा साउंड नहीं आ रहा है, मतलब कि इसका साउंड का प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले इसका वोल्टेज चेक करेंगे कि हमारा आईसी में वोल्टेज पहुंच रहा है या नहीं। तो चलिए आपको मल्टीमीटर से चेक करके दिखाते हैं। मल्टीमीटर को हम डीसी के 200 के रेंज पर सेट करेंगे इस जगह पर। चलिए इसे इस तरह से रख देते हैं और इसका नेगेटिव पॉइंट को हम बैटरी के नेगेटिव पॉइंट पर जोड़ेंगे इस जगह पर। तो चलिए आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखाते हैं इसमें कितना वोल्ट दे रहा है। तो ये वाला पॉइंट हमारा बैटरी का प्लस वाला पॉइंट है। तो ये देखिए, इस जगह पर हमारा 10 वोल्ट तक आ रहा है। तो चलिए कैपेसिटर में देखते हैं। ये देखिए, इसमें भी हमारा 10 वोल्ट तक आ रहा है। तो चलिए आईसी में देखते हैं। आईसी में इस जगह पर हमारा एक जम्पर दिया हुआ है। तो चलिए इस जगह पर देखते हैं। ये देखिए, इसमें भी 10 वोल्ट तक आ रहा है। चलिए दूसरा पेज में, मतलब दूसरा जम्पर पर देखते हैं। ये देखिए, इसमें भी हमारा 10 वोल्ट तक आ रहा है, मतलब कि इसका वोल्टेज का जो वोल्टेज है वो आईसी में हमारा पहुंच रहा है, फिर भी इसमें से हमारा साउंड नहीं आ रहा है। और इसमें हमारा जो वोल्टेज है ये 10 वोल्ट आ रहा है, मतलब कम से कम 12 वोल्ट तक चाहिए। तो सबसे पहले इस जगह पर हम चारों डायोड को चेक कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। तो पहले इसे चेक कर लेते हैं। इसमें हमारा ये वाला जो डायोड था ये शॉर्ट था, इसके चलते इसमें हमारा वोल्टेज जो था वो दब गया था। अभी इसका वोल्टेज देखिए। ये देखिए, अभी 14 वोल्ट तक आ रहा है। चलिए इस जगह पर दिखाते हैं आपको। ये देखिए, दूसरा आईसी की फेज में दिखाते हैं। ये देखिए, इस डायोड के चलते हमारा जो वोल्टेज था वो दब गया था। पहले 10 वोल्ट आ रहा था, अभी 14 वोल्ट तक आ रहा है। इसमें हमने दूसरा डायोड लगा दिए हैं। तो चलिए साउंड को चेक करते हैं। तो आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है, आपको इस तरह का एक स्क्रू ड्राइवर ले लेना है और इस जगह पर एक रेजिस्टर है, इसमें टच करके देखना है। अगर इसमें से साउंड आएगा होने से जो आपका आईसी है वो सही होगा, अगर इसमें से साउंड नहीं आया होने से जो आपका आईसी है वो ख़राब होगा। तो चलिए टच करके देखते हैं। ये देखिए, इस जगह पर हमारा साउंड आ रहा है। तो चलिए इसे इस जगह पर टच करके देखते हैं। ये देखिए, इस जगह पर भी हमारा साउंड आ रहा है। चलिए आगे देखते हैं। ये देखिए, इस जगह पर हमारा साउंड नहीं आ रहा है दोनों रजिस्टर में। ये दोनों रजिस्टर हमारा अलग अलग है, दोनों आईसी का। चलिए वॉल्यूम में देखते हैं। ये देखिए, वॉल्यूम में आ रहा है। ये देखिए। तो चलिए इस किट को पलट के देखते हैं क्या कारण है, किसके चलते इस जगह पर हमारा साउंड नहीं आ रहा है। तो इसे पलटते हैं। इसे हमने पलट लिया है। तो चलिए चेक करते हैं। ये वाला पॉइंट है, इस जगह पर देखते हैं। उसके बाद इस जगह पर हमारा एक कैपेसिटर दिया हुआ है। चलिए इस जगह पर देखते हैं।
ये देखिए इस जगह पर हमारा साउंड आ रहा है और इस तरफ हमारा साउंड नहीं आ रहा है, ये देखिए। तो चलिए इस कैपेसिटर को चेंज करके देखते हैं कि हमारा यूएसबी किट से साउंड आ रहा है या नहीं। तो पहले इसे चेंज करते हैं। इसमें हमने ये वाला कैपेसिटर को निकाल लिया है, तो चलिए इसमें दूसरा कैपेसिटर लगाते हैं इस जगह पर। पहले इसे हम लगा लेते हैं। इसमें हमने ये वाला कैपेसिटर को चेंज कर लिया है और ये देखिए ये इसका पुराना वाला कैपेसिटर है। तो चलिए इसका पावर बटन को ऑन करते हैं और देखते हैं कि इसमें से साउंड आ रहा है या नहीं। ये देखिए हमारे यूएसबी किट में लाइट आ गया है और साउंड भी आ रहा है। चलिए थोड़ा वॉल्यूम देते हैं। ये देखिए अभी हमारे इसमें से साउंड आ रहा है। मेन प्रॉब्लम इसका ये कैपेसिटर का था और ये वाला डायोड का था। इसके चलते ये वाला वोल्टेज, हमारा जो वोल्टेज था वो दब गया था। तो आप इस तरह का प्रॉब्लम को बहुत आसान तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो चलिए सब हम सेट कर देते हैं।